हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। दोस्तों अभी आज क्लास है। आज क्लास के लिए रेडी हो गया हूँ मैं। 9 से 11 आज क्लास है। आज सबसे पहले क्लास लेंगे, उसके बाद मुझे एक एप्लीकेशन देनी है डिपार्टमेंट में, वो दे दूँगा मैं। देखते हैं फिर क्या होता है। चलो लिफ्ट आ गई है अपनी। टाइम से जरूर दे नाश्ता नहीं किए। दोस्तों क्लास कंप्लीट, और मुझे जो एक एप्लीकेशन पे साइन करवानी थी वो भी करवा ली है। प्लस खाना खा के अपन वापस हॉस्टल में आ गए, क्योंकि एक छोटा सा काम है एक फ्रेंड का, थोड़ा सा एडिट करके देना है। वो एडिट करके मैं भी दे देता हूँ, और फिर उसके बाद देखता हूँ मैं शायद जाऊँ या ना जाऊँ। तो जैसा भी रहेगा आपको चीज़ें पता चलती जाएंगी। और मस्त हवा चल रही है, पूरा व्यू आ रहा है इधर से। तो चलो वो जल्दी से वो छोटा सा काम निपटा देते हैं। वो 10-15 मिनट का जो काम है, जो एडिट करना है, वो जब तक होता है तब तक मैं मेरे कपड़े डाल देता हूँ धोने के लिए। इधर कपड़े धुलते रहेंगे और उधर मैं काम कर लूँगा। तो एक ही टाइम में 2 काम हो जाएंगे। शायद किसी के कपड़े धुल रहे हैं यहाँ पे, ऑलरेडी किसी के कपड़े धुल रहे हैं यार। अभी तो कपड़े धुल रहे हैं किसी के। तो जब तक वो, अभी उसमें 10 मिनट टाइम है, वहाँ पे टाइमर दिखा रहा है। तो जब तक वो कपड़े होते हैं, मैंने कपड़े वहाँ रख दिए मेरे, वो हो जाएंगे, उसके बाद मैं कर लूँगा। जल्दी से मैं वो काम कर लेता हूँ कंप्लीट पहले। हम आ गए हैं ई बाइक की तरफ, जो यहाँ पे रेंट पे मिलती है। ये कैंप लगा है जो इसमें ये पर आवर के हिसाब से दे रहे हैं रेंट पे। मतलब कुछ पैसे लेंगे और कुछ 2-3 जितने घंटे के लिए चाहिए उतने हिसाब से आपको पैसे पे करने रहेंगे। फिर आप जिससे यहाँ बार बार घूम सकते हो अच्छे से। हो भी सकते हैं। रुक जाता है छोटा वाला ट्रेडमिल में, वो बड़ा वाले पे दौड़ना पड़ता है। बड़ा वाला हमेशा बिजी रहता है। शक्तिमान जैसे అంటే అన్న మన అంటే అన్న అంటే మనం మన మన కోఆర్డినేటర్ కన్నా చేస్తా ఉన్నాను నేను కూడా నేను ఇస్తాను चुके हॉस्टल के अंदर, और ये ले ली है कैप मैंने, क्योंकि कल सारे बाल हटाने पड़ेंगे, शेविंग करनी पड़ेगी पूरी क्लीन, क्योंकि घर में बड़े पापा एक्सपायर हो गए थे। तो कल उनका 10th डे है। तो 10th डे पे सब बाल वगैरह सब हटाते हैं, और तो इस वजह से कैप ली है ये। घर पे 2-2 3-3 कैप थी, मैं लेके नहीं आया। मुझे लगा यहाँ क्या ज़रूरत पड़ेगी, बट कुछ कह नहीं सकते। खैर अभी चलते ऊपर, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, और चेंज वेंज करके फिर खाना खाने आएंगे। दोस्तों मून देखो कितना अच्छा दिख रहा है। हाफ मतलब कट दिख रहा है उसमें, सही से दिखेगा नहीं। देखो थोड़ा सा कट दिख रहा है, प्रॉपर गोल नहीं दिख रहा है वो। खाना हो चुका है, और ज़्यादा कुछ खाना मैंने खाया नहीं, क्योंकि जब शाम में हम घूम रहे थे उसके बाद से ना मुझे थोड़ा सा सर्दी जैसा लग रहा है गले में। तो मुझे वो ठीक नहीं लग रहा है, इसलिए मैं ज़्यादा खाना भी नहीं खाया, मन भी नहीं कर रहा था मेरा। ये जो फीलिंग रहती है ना, जो सर्दी जैसा होता है गले में, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। उससे मतलब पूरा ध्यान मेरा उसी में लगा रहता है। तो हल्का हल्का लग रहा है, अभी ज़्यादा नहीं लग रहा है, क्योंकि ऐसा कुछ पिया भी नहीं था मैंने, या कोल्ड ड्रिंक वगैरह या फिर कुछ दूसरा कोई जूस वूस पी लो ना तो लगता है मुझे। तो मैं इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहता हूँ। मैं जल्दी पीता नहीं कोई चीज़, क्योंकि मुझे पता है कि बाद में बहुत प्रॉब्लम होती है। बट पता नहीं क्यों
अभी लग रहा है मुझे, तो चल के गोली ले लेते हैं पहले, इसके पहले वो बढ़ जाए। तो गोली लेना ज़रूरी है। Two on.